student. Good afternoon. How are you all? Hello, Vita. Hello, ma'am. Hello, ma'am. Vita, I am also fine. Today we'll be discussed about adjective. आज हम इन ग्रामर जंक्शन एडजेक्टिव पर डिस्कस करेंगे. सो आई एम गोइंग टू शेयर योर बुक. बेटा आई होप सभी को बुक दिख रही है. नो मैम. बेटा आल आपको सभी को दिख रही है ना? No, ma'am. Beta, book nahi dikh rahi hai? Yes, ma'am. No, ma'am. Dikhi? No, ma'am. Yes, ma'am. Beta, dikh rahi hai? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. So, grammar junction, read this sentence from the story. अब देखिए ये इस sentence को आपको पढ़ना है. So, the town was full of smiling face once again. Means जब rat से रिडफ हो गया छुटकारा. ma'am, screen black दिख रही है. ma'am नहीं दिख रही है screen. बेटा आप सभी को दिख रही है? नाम के आप लोगों को दिख रही है कि नहीं? स्क्रीन पर बुक दिख रही है? यस मैम दिख रही है. आप देख पा रहे हैं बेटा? यस मैम. अनन्या बेटा आपके पास देखिए नेटवर्क प्रॉब्लम हो सकती है. तो द टाउन वॉज फुल ऑफ स्माइलिंग फेस वंस अगेन. एक बार क्या हुआ कि पूरा जो है एक बार फिर से पूरे टाउन में सभी के चेहरे मुस्कुराने लगे. क्यों? बिकॉज आराध्या क्यों सभी मुस्कुराने? रैट चले गए थे. यस रैट चले गए थे इसलिए सभी जो है मुस्कुराने लगे. तो द वर्ड स्माइलिंग इज फॉर्म्ड फ्रॉम अ वर्ब स्माइल. स्माइल जो है वो वर्ब से मेक हुआ है. वर्ब से स्माइल वर्ब से बना है स्माइलिंग. बट इट इज नॉट यूज एज अ वर्ब. ये वर्ब नहीं है. अबव सेंटेंसेस ऊपर के सेंटेंस में ये वर्ब नहीं है. इट इज यूज एज अ एडजेक्टिव. ये एडजेक्टिव के प्लेस पर यूज हुआ है. Sometimes verb that in ing are used as adjective. कभी कभी क्या होता है verb में ing use करके हम adjective बनाते. Understood? Yes ma'am. Yes ma'am. Yes बेटा. तो underline the verb used as adjective in these lines. अंडरलाइन द वर्ब. अब वर्ब को अंडरलाइन करना है यूज्ड एज एडजेक्टिव. जो एडजेक्टिव के रूप में यूज हुआ है. द डांसिंग क्लासेस लुक ब्यूटीफुल. विच वर्ड? डांसिंग. डांसिंग ओके. एंड नेक्स्ट द प्रांसिंग हॉर्स वॉज toddling past the winning line. इसमें कौन सा वर्ड है? इसमें देखिए थ्री टाइम्स ing लगा हुआ है. कौन सा वर्ड होगा बेटा? सही थ्री टाइम्स लगा है. फॉर्म में जहां लगा हुआ है एडजेक्टिव ing वही सही है. तो
क्योंकि इसमें वर्ब क्या है वर्ब क्या है इसमें Dancing. Ankur, you tell. Ankur, you tell. Ma'am, prancing. Prancing. Abhinay Pandey, you tell. Prancing. Okay. Prancing horse was tolting past the winning line. Next, देखिए क्या है? Creaking doors scared my pet cat. Creaking doors scared my pet cat. Creaking. And the tiring day finally come to an end. Ma'am, tiring. Yes. Dad catch two fish with the new fishing rod. Ma'am, fishing. Very good. Kar lenge sabhi na? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. It was so dark, Reena stumbled over a sleeping dog. Tell. Mom, sleeping. Was fine. As he was trying to board a moving bus. Moving bus. Moving. And the kids finished the remaining cake. Mom remaining. Okay. Complete these sentences using the adjective given in the box. Complete these sentences. In sentences ko complete karna hai. In adjectives mein jo suitable ho, usse write karke hume sentence ko complete karna hai. So the light lit up home beautifully. Aachal. Ma'am, twinkling. Twinkling, very good. The twinkling lights lit up the home beautifully. Fifth, bikes can go as fast as 100 kmph. 100 kilometers. Ma'am, racing. Okay. Next, Vicky, my sister clicked a picture of the sun. Mom sleeping. Mom sleeping. Sleeping, yes. Sleeping sun. And a dog was trapped inside a house. The dog. Mom barking. Burning. Yes. B-U-R-N-I-N-G. Burning. It was a game to play. Exciting. After that, new chance to people living nearby.
क्या करेंगे मैम? बार्किंग बार्किंग डॉग एंड बार्किंग मेक अ साउंड व्हेन दे कलेक्ट हनी. क्या राइट करेंगे मैम? बूजिंग बजिंग मैम. बूजिंग मैम. बूजिंग बजिंग. ओके मैम बजिंग. यस अब फिर देखिए कर लेंगे सभी ना. Any problem? Ma'am, excuse me, ma'am. Ma'am, B, ma'am, B में क्या होगा? बेटा bikes, bike के लिए क्या कर दिया? Racing. Racing bike. Racing bike. Ma'am, D में. बेटा D, D क्या है? A dog was trapped. जो डॉग था वो ट्रैप्ड फंस गया इनसाइड द हाउस. बर्निंग बर्निंग हाउस जलते हुए घर में. यस मैम. अब देखते हैं थर्ड नंबर. एड आईएनजी टू द वर्ब इन द ब्रैकेट्स टू कंप्लीट दिस सेंटेंसेस. वन हैज बीन डन फॉर यू. अब देखिए आई बॉट अ वॉकिंग स्टिक फॉर माय फादर. अब आपको क्या करना है इन सारे सेंटेंसेस में आईएनजी फॉर्म लगा देना है एंड एडवर्ब एडजेक्टिव बना करके यहाँ राइट कर देना है. ओके ही वाज फेमस. ही वाज अ फेमस सिंग. तो क्या क्या राइट करेंगे? मैम सिंगिंग स्टार. मैम सिंगिंग सिंगिंग स्टार. We love the dance. Man dancing. Man dancing. Yes. Next slide कीजिए. Take the pot of oil. Oil. Man boiling. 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 Next, Dad brought home parrot. Talk. Mom talking. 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 Mom talking. Please get me. Please get me right pad from the table. Mom writing. Mom writing. दी है ना सभी के लिए. यस बेटा टेल. मैम डी में क्या होगा? बेटा ही वाज फेमस सिंगिंग स्टार. सिंगिंग. यस मैम. ओके नेक्स्ट देखिए जारा एंड हर ब्रदर वॉशिंग. जारा और उसका भाई वॉसिन वेंट टू द जू विथ देयर मदर. अपनी माँ के साथ कहाँ गए? जू. जू मींस मैम चिड़ियाघर. मैम चिड़ियाघर. चिड़ियाघर गए. यस. यूज द प्रेजेंट पार्टिसिपल फ्रॉम द वर्ड गिवन टू राइट सेंटेंसेस डिस्क्राइबिंग द एक्शन ऑफ द एनिमल्स दे सा इन द जू. बेटा इसमें सभी को एडजेक्टिव फॉर्म आईएनजी लगाना है और आईएनजी लगाने के बाद में आपको सेंटेंस राइट करना है. जैसे व्हाट इज दिस? क्या राइट है ये? हेलो. क्या है? ग्लोपिंग. जेलो. ग्लोप. बेटा आदेश यू टेल. आई एम ग्लोब. ग्लोब. ग्लोब मीन्स होता है सरपट चलना. मीन्स जल्दी जल्दी चलना. समझ रहे हैं ना? यस मैम. ग्लोब मीन्स यस मैम जल्दी सरपट चलना.
Yes, ma'am. Okay. अब इसमें आपको ing लगा देना है. Gloping. Gloping. जारा और वासिम अपनी माँ के साथ जू गए हैं. अब देखिए क्या हो रहा है. Gloping word का आपको sentence बनाना है. Gloping means जल्दी जल्दी चलना, सरपट चलना. तो आप कैसे write करेंगे? They are. Ma'am, they were. They were groping fastly. वो जल्दी जल्दी चल. Understood? Yes, ma'am. Yes. या और भी आपको जो समझ में आया, जैसे the galloping horse were a huge. The galloping horse was a huge. जो galloping सरपट चलने वाला घोड़ा था वो बड़ा था. Next देखते हैं roar. Roar means शिवा. शिवा वीडियो ऑन कीजिए. शिवा आंचल. आंचल रूर मीन्स कनीज. मैम दहाड़ना. वेरी गुड. The land was roaring. नहीं, sorry. Roaring land was very कह सकते hungry. Roaring land was very hungry. या फिर roaring lion in the cage. Roaring land was in the cage. जो दहाड़ने वाला लाइन था वो केज था. समझ रहे ना? यस मैम. यस. आफ्टर दैट चर्प. चर्प में चिंचिहाना, मींस चिड़िया चिंची करती, चिंची की आवाज चर्पिंग. तो चर्पिंग. अब चर्पिंग बर्ड वर लुकिंग ब्यूटीफुल. समझ पा रहे ना? यस मैम. यस मैम. Chirping bird were looking very beautiful. After that, grass. Grass means charna. So grazing animals were in the zoo. समझ पा रहे हैं सभी ना? Yes, ma'am. Yes, ma'am. सभी को वाइस जा रही है ना? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay, next swim. Swim का अनन्या, you tell swim. Swim से सारे लिखे sentence बनाइए. Swim. Swimming fish are very hungry. Yes. Divyansi, you tell swim. Mom, fish is swimming. बेटा verb नहीं बनाना है, adjective बनाना है. Swimming fish were in the pond. या river. या फिर आप कह सकते हैं the seals had their own swimming pool. कर लेंगे सभी ना? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Dive means? Doobna. Doobna.
beta Tanis. Died means? Tell Tanis. Boliye. Dubki lagana ya dubna. So, diving, फिर fish या फिर क्या सकते हैं goose या फिर water animals, diving water animals in the swimming pool. How means? Howl means cheek. Howl means cheek. So, अब इसका चीखने का कोई sentence बना दीजिए. The howling monkey were in the zoo या in the cage. The howling monkey were in the cage. समझ रहे हैं ना? Yes, ma'am. Yes, tampered means? Yes, ma'am. Because tampered means, aapne second class mein bhi padha tha, lungu had a serious problem with tampered word. Chal, and many times aapne tampered pad rakha hai. Boliye. And chillana. Chillana means elephant ka chillana. Samajh rahe na? Kaise write karenge fir se? Elephant ka chillana, cheek marna, tempered kehlata hai. Kaise karenge? The tempting elephants were in joy. Yes, tell beta. आपकी बात भी नहीं आ रही है, भी नहीं दिख रही है. बेटा दिख रही होगी, देखिए दिख रही है ना? दिख रही है या नहीं? नहीं आ रही है. No ma'am. बेटा अभी भी आप लोगों को नहीं दिखा? मैम दिखने लगी. यस दिखने लगी. ओके तो मींस कर लेंगे इस टॉपिक को. कर लेंगे. यस मैम. ओके नेक्स्ट देखें इन बुक सी. बेटा कोई प्रॉब्लम होने में टेंशन इजी है ना? यस मैम. यस बेटा. बेटा आपका बुक सी में रीडिंग जंक्शन कंप्लीट हो गया है ना? सारे टॉपिक्स वोकैबुलरी भी हो गया, फोनिक भी हो गया एंड ग्रामर. वी राइट दी सेंटेंसेस यूजिंग द वर्ड गिवन इन ब्रैकेट. वन हैज बीन डन फॉर यू. रिमेंबर टू यूज द आईएनजी फॉर्म ऑफ. अब आपको यह क्या करना है? आईएनजी फॉर्म ऑफ द वर्ड राइट करना है. अब देखिए The mother never forget. माँ नहीं भूलती कभी to give me a water of bottle. मुझे एक बोतल पानी देना वो नहीं भूलती when I go to school. जब मैं स्कूल जाता. अब मैं सब्जेक्ट के साथ ही हमें यूज करना है आईएनजी फॉर्म. अब देखिए केयर तो क्या क्या कहाँ राइट करेंगे? सब्जेक्ट ये हमारा मदर है. मदर से पहले माय केयरिंग मदर. देखिए राइट है यहाँ माय केयरिंग मदर. राइट है ना? माय केयरिंग मदर. एज इज पे देखिए नेहा हैड एन एक्सपीरियंस. एक्साइट तो एक्साइटिंग नेहा. एक्साइटिंग नेहा
exciting Neha had an experience. Experience. Beta, listen. Once again. Neha had an exciting an exciting experience. After Tanu wore a diamond ring. Tanu ne diamond ki ring pehni. Ab diamond ke aage sparkle means chamakti hui. To kahan write karenge? Yahan diamond se pehle. Sparkling. Samajh rahe na sabhi? Sparkling diamond ring. Karenge? A sparkling diamond ring. Kar lenge sabhi na? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. Neha watched a film yesterday. Neha ne ek film dekhi. To boring film. Neha watched a boring film yesterday. निया ने एक बोरिंग फिल्म देखी. समझ रहे हैं सभी ना? Yes, ma'am. Yes, next देखिए. My sister brought a doll from Mumbai. मेरी जो बहन है वो बॉम्बे से मुंबई से वो क्या ब्रॉड खरीद कर लाई एक डॉल. अब डांसिंग डॉल. My sister brought a dancing doll from Mumbai. Okay. Dancing doll. Next, I bought a stick for my grandfather. With walking stick. I bought a walking stick for my grandfather. Beta, samajh pa rahe hai sabhi na? Next, देखिए make sentences using their stresses. बेटा what is stresses? Stresses क्या होते हैं? To see. मैम छोटे वाक्य. Yes, means half part of the sentence. छोटे वाक्य नहीं. Half part of the sentence. Sentence का आधा भाग. समझ पा रहे हैं? So, an amusing ride. Means? Amusing means? Tell amusing. Khushi, aap batai beta. Amusing means? Boli rahe. Amusing means होता है मनोरंजन. सभी को मेरी वॉइस जा रही है ना? Yes, ma'am. Yes, बेटा. So an amusing ride means एक मनोरंजन पूर्ण ride सवारी. तो आप कैसे ride करेंगी? I have
and amusing ride. Meri, I went an amusing ride. Okay. फिर ऐसे ही annoying classmate. Annoying means जिसको हम नहीं जानते. क्या बेटा? मैम जिसको हम नहीं जानते. मैम जिसको हम नहीं जानते. जिसको हम नहीं जानते. आप बताइए बेटा आदेश. बेटा annoying means होता है परेशान करना. परेशान करने वाला क्लासमेट. An annoying क्लासमेट. परेशान करने वाला क्लासमेट. Annoying means हम नहीं जानते हैं. नहीं means परेशान करने वाला क्लासमेट. An annoying classmate. परेशान करने वाला क्लासमेट. तो कैसे राइट करेंगी? बताइए कैसे राइट करेंगी? An annoying classmate is in the class. हमारी क्लास में एक परेशान करने वाला क्लासमेट भी है. अंडरस्टूड? यस मैम. यस. फिर साइनिंग मेडल. साइनिंग मेडल मींस बोलिए. साइनिंग मेडल मींस बेटा कितना इजी है फिर भी नहीं बता पा रहे हैं आप लोग. आई गॉट अ साइनिंग मेडल. यस बेटा साइनिंग है. साइनिंग मेडल इज अ मींस चमकता हुआ मेडल है ना. यस मैम. यस कैसे राइट करेंगे इसे? आई गॉट अ साइनिंग मेडल. यस आई गॉट अ साइनिंग मेडल. एंड टीरिंग डे. टीरिंग मीन्स क्या होता है? टायरिंग. सॉरी टीरिंग नहीं टायरिंग. मैम थका. थका? नो. दिव्यांशी यू टेल. चल बेटा दिव्यांशी. यस टीरिंग. बोलिए बेटा आप लोग बताते नहीं है. केवल किसी को बता. एक ही कोई बताया और उसे मैंने सस्पेंस में डाल दिया नो. और आप लोगों ने कोई रिप्लाई नहीं दिया. अगर मैं यस कहती तो सारे लोग मुझे थका हुआ ये बताते. बेटा अनन्या यू आर करेक्ट. टीरिंग मीन्स थका हुआ. थकाओ दे तो थका देता है. तो कैसे राइट करेंगे इसे? It is a tiring day. Yes, it is a tiring day. So means अब आपको क्या करना है? अब buzzing. Buzzing means मैम आवाज करना. भनभनाना. तो buzzing भी भनभनाती मधुमक्खियां जो भिनभिनाती हैं. मधुमक्खियां जो होती हैं. तो कैसे राइट करेंगे उसे? दिव्यांशी यू टेल. आचल. आचल बजिंग भी कैसे करेंगी आप? आदेश. हाँ
This is a buzzing bee. Ananya, once again. This is a buzzing bee. Okay. And अब देखिए ये यहाँ तक हुआ. अब crying child means रोता हुआ बच्चा, and smiling face मुस्कुराता हुआ चेहरा, and interesting story रुचिकर story, इन सभी को आपको करना है. कर लेंगे सभी? Yes ma'am. Yes. बेटा smiling face means होता है मुस्कुराता हुआ चेहरा, interesting means मैम रोचक, रोचक एंड बजिंग क्लियर ही हो गया. बन बनाना मीन्स इस टॉपिक को कर लेंगे सभी ना? यस मैम. बेटा किसी को कोई प्रॉब्लम? नो मैम. नो मैम. खुशी, सलोनी, शिवा, सचिन, आदेश, आप लोगों को कोई प्रॉब्लम? No ma'am. समझ में आया? समझ में सभी क्या आया? Yes ma'am. Yes. Okay. Means सभी लोग सारे टॉपिक्स को कंप्लीट कर लोगे, है ना? Yes ma'am. बेटा अनन्या, you have any problem? No ma'am. कर लेंगे सारे क्वेश्चंस को? यस मैम. खुशी, यू टेल. यस मैम, मैं कर लेंगे. यस बेटा. बेटा ऑल ऑफ यू, सभी लोग कर लेंगे? यस मैम. यस मैम. कर लेंगे सभी ना? यस मैम. यस बेटा. अब आपको इस क्वेश्चंस को करना है और आज के लिए बस इतना ही. बाय एवरीवन. मैम गुड बाय. बाय बेटा.